सो फॉर अ क्विक इंट्रोडक्शन, मैं आपका दोस्त और हम हैं मेड स्कूल सिंप्लीफाइड के पहले लेक्चर में। हमारा आज का टॉपिक है हार्ट साउंड्स। सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं S1 फर्स्ट हार्ट साउंड से। उसका डेफिनेशन सीधे से देखा जाए, क्लोजर ऑफ AV वॉल्व्स मिट्रल प्लस ट्राइकस्पिड ड्यू टू वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्शन अगेंस्ट एट्रियल प्रेशर, दैट इज M1 एंड T1। समझने के लिए S1 जो होता है वो AV वॉल्व्स के क्लोजर से होता है। जब वेंट्रिकल्स कॉन्ट्रैक्ट करते हैं और एट्रियल प्रेशर से हाई प्रेशर जनरेट होता है, तो इसको बोलते हैं अपन M1 प्लस T1। ठीक है, अब ये बेस्ट हर्ट सबसे अच्छे से कहाँ सुनाई देता है? ये सुनाई देता है अपने को सबसे अच्छे से मिट्रल एरिया, जिसको अपन एपेक्स बोलते हैं, जो कि कहाँ पे लोकेट होता है? लेफ्ट फिफ्थ इंटरकोस्टल स्पेस मिड कैविकुलर लाइन पर। ठीक है, यहाँ पे अपन को सबसे अच्छा सुनाई देगा। अब अपन पढ़ते हैं कि फैक्टर्स क्या अफेक्ट कर सकते हैं इंटेंसिटी ऑफ साउंड वन S1। सबसे पहले अपन देखते हैं वेंट्रिकुलर कॉन्ट्रैक्शन फोर्स, फिर अपना आता है AV लिफलेट मोबिलिटी, वेंट्रिकुलर ब्लड वॉल्यूम, हार्ट रेट और PR इंटरवल। अब कैसे कैसे करते हैं वो देखते हैं अपन देखें तो वेंट्रिकुलर कॉन्ट्रैक्शन फोर्स का जो सॉफ्ट S1 होता है वो क्यों आता है? क्योंकि वहाँ पे वीक कॉन्ट्रैक्शन हो रहा है। वीक कॉन्ट्रैक्शन किस किस में हो सकता है? लेफ्ट वेंट्रिकुलर फेलियर, राइट वेंट्रिकुलर फेलियर और वेंट्रल सेप्टल डिफेक्ट्स। इसमें क्या मिल सकते हैं आपको? वीक कॉन्ट्रैक्शन। वीक कॉन्ट्रैक्शन होगा तो क्या होगा? सॉफ्ट S1 होगी। वैसे अपन स्ट्रॉन्ग S1 देखें, स्ट्रॉन्ग S1 कैसे होगा? जब स्ट्रॉन्ग कॉन्ट्रैक्शन होगा। स्ट्रॉन्ग कॉन्ट्रैक्शन किस वजह से हो सकता है? पहला है अपना एट्रियल का प्रेशर बढ़ गया, वो किस में बढ़ जाता है? अपना मिट्रल स्टेनोसिस में बढ़ जाता है। और या फिर अपना क्या हो सकता है? राइट एट्रिया का प्रेशर बढ़ सकता है। राइट एट्रिया का प्रेशर कब बढ़ता है? TS में बढ़ता है। ठीक है, ट्राइकस के स्टेनोसिस में बढ़ता है। दूसरा अपना फैक्टर देखते हैं अपन AV लीफलेट मोबिलिटी। ठीक है, एट्रियल वॉल के जो लीफलेट होती है उसकी मोबिलिटी भी देखा जाता है। अगर फेल टू स्ट्राइक, अगर स्ट्राइक नहीं कर पाया तो क्या होगा? बढ़ जाएगा, सॉफ्ट हो जाएगी ना S1। किस किस में होता? MR TR, मेटल रिगर्जिटेशन और ट्राइकस्पिड रिगर्जिटेशन। और ये होता क्यों है? फेल टू स्ट्राइक क्यों हो जाता है? क्योंकि वहाँ पे कैल्शियम डिपॉजिट हो जाता है, कैल्सिफाइड वॉल्स हो जाती हैं वहाँ पे, इसलिए। और इसमें लाउड S1 नहीं होता है। ठीक है, फिर आता है अपन तीसरा, वेंट्रिकुलर ब्लड वॉल्यूम। सॉफ्ट S1 क्यों आएगा? क्योंकि उसका जो लेफ्ट वेंट्रिकल में ब्लड है वो बढ़ गया है। अब क्यों बढ़ा? लेफ्ट वेंट्रिकल में ब्लड क्यों बढ़ जाएगा? जब अपना क्या होगा? एओर्टिक रिगर्जिटेशन, एओर्टा से वापस ब्लड कहाँ में आ गया? लेफ्ट वेंट्रिकल में आ गया। या फिर पल्मोनरी रिगर्जिटेशन, पल्मोनरी में उसको भेजना था ब्लड, वहाँ से वापस आ रहा है। तो इन दोनों की वजह से क्या हो रहा है? वॉल्यूम बढ़ रही है। ठीक है, और कहीं में हो सकता है अपने को लेफ्ट वेंट्रिकुलर हाइपोट्रोफी ड्यू टू AS और राइट वेंट्रिकुलर हाइपोट्रोफी ड्यू टू PS। और किस वजह से? पेरिकार्डल इफ्यूजन। इन सब की वजह से क्या हो सकता है? वेंट्रिकुलर ब्लड वॉल्यूम बढ़ जाता है, जिसकी वजह से सॉफ्ट S1 सुनाई देती है। क्योंकि अगर देखो, अगर अपन स्टेथोस्कोप से अगर हार्ट साउंड सुन रहे हैं, ठीक है, अपन ने यहाँ पे लगाया चेस्ट पे, अपन हार्ट साउंड सुन रहे हैं और सुनते टाइम अपन देख रहे हैं सुनाई नहीं दे रहा है। क्यों नहीं दे रहा है? बहुत सॉफ्ट S1 आ रही है। क्यों आ रही है? क्योंकि साउंड और स्टेथोस्कोप के जो बीच में है वहाँ पे क्या पानी भर चुका है, इफ्यूजन हो चुका है, पानी भर गया। अगर पानी भर गया है तो बहुत सारी साउंड तो खुद सोख लेगा, तो अपने को साउंड कम आएगी। ठीक है, अब लाउड और स्पन क्यों होगा? क्योंकि जो लेफ्ट वेंट्रिकुलर ब्लड है वो बहुत कम है, डिहाइड्रेशन, टैकीकार्डिया, पानी कम है, कोई बैरियर नहीं है, साउंड ज़्यादा अच्छे से सुनाई देगा। ठीक है, फिर आगे अपना हार्ट रेट। हार्ट रेट में ब्रेडिकार्डिया के टाइम पे जो फिलिंग टाइम है वो बढ़ जाता है, उसकी वजह से सॉफ्ट S1 आता है। क्योंकि आराम से भर रहा है तो आराम से आवाज़ कम करेगा, लेकिन टैकीकार्डियम में फिलिंग टाइम कम हो जाता है, बहुत जल्दी भर रहा है, बहुत जल्दी भर रहा है तो आवाज़ भी करेगा जल्दी भरने की, तो लाउड S1 आता है। देखा जाए तो PR इंटरवल, PR इंटरवल में प्रोलॉन्ग्ड PR होने की वजह से AV डिले हो जाता है, AV डिले होने की वजह से सॉफ्ट S1 आ जाती है। और वहीं पे लाउड S1 में शॉर्ट PR होता है, PR इंटरवल बहुत शॉर्ट हो जाता है, उसकी वजह से लाउड S1 आ जाती है। ठीक है, अब S1 साउंड में एक अपन इम्पोर्टेंट एग्जाम्पल अगर याद करना चाहें तो वो ये है, सारे के सारे वॉल्यूलर डिसीजेज में सॉफ्ट S1 होती है। सिर्फ MS और TS, मिट्रल स्टेनोसिस और ट्राइकस्पिड स्टेनोसिस में लाउड S1 होती है। ठीक है, कहीं पे भी देखोगे सारे वॉल्यूलर डिसीजेस
उन सब में सॉफ्ट S1 ही मिलेगी, और बस एक्सेप्ट किसमें, MS और TS में लाउड S1 मिलेगी। ठीक है, अब बढ़ते हैं अपन S2 की तरफ। S2 मतलब सेकेंड हार्ट साउंड। सेकेंड हार्ट साउंड में अपन देखेंगे जो डेफिनेशन, सबसे पहले क्या डेफिनेशन लिखेंगे अपन कि द क्लोजर ऑफ सेमिनल वॉल्स एट द एंड ऑफ वेंट्रिकुलर इजेक्शन। समझने के लिए जो S2 होता है वो सेमिनल वॉल्स दैट इज एओटिक A2 पल्मोनरी P2 का क्लोजर होता है जब वेंट्रिकुलर इजेक्शन खत्म हो रहा होता है। इसकी जो नॉर्मल टाइमिंग होती है हमेशा A2 P2 के पहले आता है। A2 जो अपना एओटिक का होता है वो पल्मोनरी P2 से पहले आता है। क्यों आता है? वो इसलिए आता है क्योंकि जो अपना लेफ्ट वेंट्रिकुलर का इजेक्शन टाइम होता है वो राइट वेंट्रिकुलर के इजेक्शन टाइम से बहुत कम होता है, छोटा होता है, इसलिए A2 हमेशा अपने को पहले सुनाई दे रहा होता है। अपन देखें बेस्ट हर्ड एट कहाँ पर सुनाई देगा ये। अपन ने देखा था S1 अपने को कहाँ सुनाई दे रहा था, अपने को एपेक्स पे सुनाई दे रहा था। ठीक है, और अपन को A2 और P2 सुना है। A2 और P2 कहाँ सुनाई देंगे अपने को? A2 सुनाई देगा अपने को एओटिक एरिया में और P2 सुनाई देगा अपने को पल्मोनरी एरिया में। अब ये दोनों एरियाज कहाँ होते हैं? जो अपना चेस्ट वॉल होती है, अगर अपना अपनी चेस्ट वॉल बनाए, ये अपनी चेस्ट वॉल है, ये अपनी स्टर्नम है, तो अपने स्टर्नम पे जो राइट स्टर्नल बॉर्डर होगा, राइट स्टर्नल बॉर्डर, यहाँ पे अपने को एओटिक एरिया मिलेगा, और जो अपना लेफ्ट स्टर्नल बॉर्डर है यहाँ पे अपने को पल्मोनरी एरिया मिलेगा। और कहाँ पे मिलेगा अपने को? सेकेंड इंटरकोस्टल स्पेस में। ये अपने एओटिक एरिया और पल्मोनरी एरिया है। ठीक है, अपन नॉर्मल रेस्पिरेटरी वेरिएशंस देखते हैं क्या होता है, जो कि अपना क्या है, फिजियोलॉजिकल स्प्लिट होता है। ये नॉर्मल होता है जब अपन इंस्पायर कर रहे होते हैं। इंस्पायर करने पे क्या होता है, जो वीनस रिटर्न है वो बढ़ जाते हैं, उसकी वजह से राइट वेंट्रिकल की फीलिंग बढ़ जाती है। फीलिंग बढ़ जाती है तो P2 डिले हो जाता है। इससे क्या होता है, ब्लड लेफ्ट वेंट्रिकुलर में कम आएगा तो A2 जल्दी आ जाएगी, तो स्प्लिट जो होता है वो बढ़ जाता है। ठीक है, क्या हुआ, जब अपना वीनस रिटर्न बढ़ा, वीनस रिटर्न बढ़ने से राइट वेंट्रिकुलर की फीलिंग बढ़ गई, तो P2 जो यहाँ पे A2 और ये P2 था, ये अपना A2 ये अपना P2, ये नॉर्मल था, लेकिन इसमें क्या हो गया, अपना A2 जो है वो जल्दी आ गया, और जो P2 है वो डिले हो गया। तो उसकी वजह से क्या हो गया, जो अपनी स्पेस है वो बढ़ गई, वाइडन हो गई। कब? इंस्पिरेशन के टाइम पे। ठीक है, और वही देखिए अपन एक्सपायरेशन के टाइम पे, सांस छोड़ दो, अपनी सांस छोड़ते टाइम क्या होगा, वीनस रिटर्न कम हो जाएगा, उसकी वजह से क्या हो जाएगा, राइट वेंट्रिकल की फीलिंग कम हो जाएगी। फीलिंग कम जाएगी तो P2 जो है वो पहले आ जाएगा, जो अपना P2 यहाँ आना था वो यहाँ आ जाएगा, P2 पहले आ जाएगा, और वहीं पे लेफ्ट वेंट्रिकल की फीलिंग बढ़ जाएगी, जिसकी वजह से A2 स्लाइटली डिले हो जाएगा। अब जो A2 यहाँ आना था वो यहाँ आ जाएगा, A2 स्लाइटली डिले हो जाएगा। इसकी वजह से क्या हो जाएगा, जो स्प्लिट है दोनों का वो नैरो हो जाएगा, छोटा हो जाएगा, इन दोनों का स्प्लिट कम हो जाएगा। ये अपना नॉर्मल वेरिएशन है, नॉर्मल रेस्पिरेटरी वेरिएशन जो अपने को फिजियोलॉजिकल मिलता है। ठीक है, अब अपन आ जाते हैं एबनॉर्मल स्प्लिट्स पर। हमने नॉर्मल तो पढ़ लिया, अब एबनॉर्मल भी तो पढ़ना ही होता है। ठीक है, तो अपन एबनॉर्मल पढ़ते हैं। पहला है अपना, पहली चीज़ वो है वाइड, दूसरा है वेरिएबल। और वेरिएबल अपन कब बोलेंगे, जब मोर देन 60 मिलीसेकेंड्स पर वेरिएबल होगा। ठीक है, अब कॉज क्या होता है, कॉज होता है जो P2 लेट होता है तो RV इवेंट्स की वजह से होता है, राइट वेंट्रिकुलर इवेंट्स की वजह से P2 डिले होता है, या A2 अर्ली हो जाएगा। A2 अर्ली किसकी वजह से होता है, लेफ्ट वेंट्रिकुलर इवेंट्स की वजह से होता है। ठीक है, A2 अर्ली LV, P2 लेट RV। अभी किस किस में हो सकता है देखा जाए तो A2 अर्ली अपने को मिलता है MR और VSG में। A2 अर्ली अगर अपन देखें तो ये मिलेगा अपने को MR और VSG में। ठीक है, और जहाँ पे अपन देखें P2 लेट, P2 लेट अपने को कहाँ मिल जाएगा, P2 लेट अपने को मिलेगा
PS में, RVF में, WPW सिंड्रोम में और राइट बंडल ब्रांच ब्लॉक में। ठीक है, 4 जगह अपने को P2 लेट मिलेगा। पल्मोनरी स्टेनोसिस, राइट वेंट्रिकुलर फेलियर, उसके बाद वो WPW सिंड्रोम में, उसके बाद राइट बंडल ब्रांच ब्लॉक में। ठीक है, इन 4 जगह पे अपने को P2 जो है वो डिले हो जाएगा, लेट हो जाएगा, जिसकी वजह से क्या हो रहा है, अपना वाइड आ रहा है और एक वेरिएबल स्प्लिट आ रहा है। ठीक है, फिर अपन देखते हैं दूसरे नंबर पे रिवर्स, जिसको अपन बोलते हैं पैराडॉक्सिकल स्प्लिट। इसमें क्या होता है, जो स्प्लिट एक्सपायरेशन में बढ़ता है। ठीक है, एक्सपायरेशन में बढ़ता है और इंस्पायरेशन में कम होता है। तो इसमें अपन क्या लेंगे, कॉज A2 लेट, A2 डिले, किसकी वजह से, LV इवेंट्स, लेफ्ट वेंट्रिकुलर इवेंट्स की वजह से। तो क्या क्या हो सकता है, एओर्टिक स्टेनोसिस, लेफ्ट वेंट्रिकुलर फेलियर, सिस्टमिक हाइपरटेंशन और लेफ्ट बंडल ब्रांच ब्लॉक। इनकी वजह से रिवर्स स्प्लिट अपने को देखने को मिलता है। ठीक है, तीसरा अपन आ जाते हैं वाइड एंड फिक्स स्प्लिट। वाइड है लेकिन फिक्स है। फर्स्ट में अपन ने क्या देखा था, वेरिएबल है, वेरी कर रहा है, लेकिन यहाँ पे फिक्स है। डज नॉट वेरी विद रेस्पायरेशन, रेस्पायरेशन के साथ वेरी नहीं कर रहा है। स्प्लिट सांस लेना छोड़ने से नहीं पड़ता। तो इसके कॉज दूसरे क्या हो सकते हैं, ASD। ASD में क्या होता है, कॉन्स्टेंट राइट वेंट्रिकुलर फीलिंग हो रही होती है, जिससे क्रॉनिक डिले आ जाता है P2 में। एट्रियल सेप्टल डिफेक्ट्स में आप जानते ही होंगे, जो राइट वेंट्रिकुलर की फीलिंग है वो बढ़ जाती है, उसकी वजह से अपने को क्रॉनिक डिले मिल रहा है P2 में। ये हो गया अपना S2। ठीक है, अभी की क्वेश्चन पूछता हूँ मैं आपसे। क्वेश्चन है अपना, ठीक है, कि S2 स्प्लिट जो होता है, S2 स्प्लिट वो इंस्पिरेशन में बढ़ता है। ठीक है, किस किस में बढ़ता है और किस में नहीं बढ़ेगा, अपना राइट बंडल ब्रांच ब्लॉक, राइट वेंट्रिकुलर फेलियर, पल्मोनरी स्टेनोसिस, लेफ्ट बंडल ब्रांच ब्लॉक। बताओ किस में नहीं बढ़ेगा, S2 किस में नहीं बढ़ेगा, सब में बढ़ेगा, बस इसमें नहीं बढ़ेगा। इंस्पायरेशन के टाइम पे राइट बंडल ब्रांच, राइट वेंट्रिकुलर फेलियर और पल्मोनरी स्टेनोसिस में S2 वाइड होगा और लेफ्ट बंडल ब्रांच ब्लॉक में इंस्पिरेशन के टाइम पे वाइड नहीं होगा। ठीक है, फिर आ जाते हैं अपन S3 वेंट्रिकुलर गैलोप। अब इसको पढ़ते हैं। ठीक है, इसकी जो टाइमिंग होती है वो होती है अर्ली डायस्टोल। अर्ली डायस्टोल किसको बोलेंगे अपन, ड्यूरिंग रैपिड पैसिव वेंट्रिकुलर फीलिंग, जस्ट आफ्टर S2। ठीक है, S3 होता है अर्ली डायस्टोल में जब वेंट्रिकुलर रैपिड फिलिंग कर रहा होता है और S2 के तुरंत बाद होता है। इसका मैकेनिज्म कैसे बनता है, वेंट्रिकल में सडन एक्स्ट्रा ब्लड आता है। ठीक है, सडन एक्स्ट्रा ब्लड आएगा और लो पिच साउंड पैदा करता है। इट विल प्रोड्यूस अ लो पिच साउंड। ये मैकेनिज्म होता है इसका, जो अपने को सुनाई देती है एज अ S3। इसका जो पिच होता है वो बहुत लो होता है। ठीक है, और इसको अपन जो स्टेथोस्कोप का आपने देखा होगा 2 साइड होते हैं, तो उसका एक डायफ्राम होता है और एक बेल होती है। डायफ्राम से अपन रेगुलरली सुन रहे होते हैं और जो बेल होती है उसका पीछे वाला पोर्शन, उससे अपने को S3 सुनाई देती है। ठीक है, जो अपनी लो पिच साउंड्स होती है उसको सुनने के लिए अपन बेल का यूज़ करते हैं। कहाँ पे सुनाई देगी, एट एपेक्स लेफ्ट लेटरल पोजिशन में। आप पेशेंट को लेफ्ट लेटरल पोजिशन में लिटाएंगे और एपेक्स पर फिर चेक करेंगे तो आपको S3 सुनाई देगी। अब S3 से क्या होता है, क्या कर सकते हैं S3 से। S3 में अपन देखें तो फिजियोलॉजिकल S3 सुनाई देती है, किस में, चिल्ड्रन में, प्रेगनेंसी में और एथलीट्स में S3 सुनाई दे रही होती है। पैथोलॉजिकल S3 कब सुनाई देगी, जब ब्लड वॉल्यूम बढ़ जाएगा, जैसे कि हाई कार्डियो स्टेट्स।
जो हाई कार्डियोटिक स्टेट्स होते हैं जैसे फीवर, एनीमिया, थायरोटॉक्सिकोसिस, इसमें अपने को ब्लड वॉल्यूम ज़्यादा मिलेगी क्योंकि ज़्यादा आउटपुट है, ठीक है। वहीं पे MR और AR, मिट्रल रिगर्जिटेशन और एओर्टिक रिगर्जिटेशन, इसमें क्या होगा, अपना लेफ्ट वेंट्रिकुलर के फंक्शंस कम हो जाएंगे तो डायलेटेड कार्डियोमायोपैथी होगी और सिस्टोलिक हार्ट फेलियर होगा, जिसकी वजह से पैथोलॉजिकल S3 अपने को सुनाई देगी। इसमें अपन एक न्यूमोनिक याद कर सकते हैं, S3 वॉल्यूम ओवरलोड प्लस सिस्टोलिक फेलियर, ठीक है। अब आते हैं S4 इज एट्रियल गैलो। एट्रियल गैलो कब तक अपने को लेट डायस्टोल में, ठीक है। लेट डायस्टोल में अपने को आया ड्यूरिंग एट्रियल कॉन्ट्रैक्शन जस्ट बिफोर S1। आपने ये पढ़ा था जो S3 था वो आया था जस्ट आफ्टर S2, और जो S4 आएगा वो आएगा जस्ट बिफोर S1। इसका मैकेनिज्म क्या है, एट्रिया स्टिफ हो जाते हैं, नॉन कंप्लाइंट वेंट्रिकल के अगेंस्ट तो कॉन्टैक्ट करता है तो लो पिच साउंड पैदा करता है, ठीक है। एट्रियल कॉन्टैक्ट करा, स्टिफ है कौन, वेंट्रिकल्स, नॉन कंप्लाइंट वेंट्रिकल्स, तो क्या लो पिच साउंड करा है उसने, जो S4 हो गया अपना लो पिच। ये भी बेल से हर्ड होगा और एपेक्स पे या फिर लेफ्ट लेटरल साइड पे मिलेगा, ठीक है। कॉजेज देख सकते हैं अपन S4 के क्या है, ठीक है। प्रेशर ओवरलोड डायजीज, जैसे कौन, डायस्टोलिक डिसफंक्शन, एग्जांपल LVH, RVH, AS, PS, इसमें सुना देगा। रेस्ट्रिक्टिव हाइपोट्रोफिक वेंट्रिकल्स में जैसे HOCM, हाइपोट्रोफिक ऑब्स्ट्रक्टिव कार्डियोमायोपैथी या फिर रेस्ट्रिक्टिव कार्डियोमायोपैथी, इसमें अपने को मिलेगा, ठीक है। या फिर एक्यूट इस्कीमिया, MI हो गया तो उसमें भी अपने को क्या मिलेगा, S4 मिलेगा। और S4 जो होता है वो कभी भी एट्रियल फिब्रिलेशन नहीं सुनाई देता, क्यों, अरे जब एट्रिया किसके खिलाफ कॉन्ट्रैक्ट कर रहा है ना, वो वेंट्रिकल्स के खिलाफ, लेकिन एट्रियल फिब्रिलेशन में तो कंट्रैक्शन होता ही नहीं है एट्रिया का, तो सुनाई कहाँ से देगा, ठीक है। अब हम कुछ एबनॉर्मल साउंड्स पढ़ते हैं जो अपने को सुनाई देती है जब अपन हार्ट साउंड सुन रहे होते हैं, तो कुछ एबनॉर्मल साउंड सुनाई दे रही होती है, वो अपन देखते हैं। सबसे पहले आ गया अपना एजेक्शन क्लिक, किसको कहते हैं, ये होता है अर्ली सिस्टोल में राइट आफ्टर S1। अर्ली सिस्टोल में राइट आफ्टर S1 जो सुनाई देता है अपन उसको रखते हैं S1। तो क्या होता है, कॉज क्या हो सकता है इसका, हाई प्रेशर पे ओपनिंग ऑफ सेमिनल वॉल्व, जैसे सेमिनल वॉल्व ओपन होता है हाई प्रेशर की वजह से तो एजेक्शन क्लिक सुनाई देता है, ठीक है। अब इसकी जो वॉल्व होती है एओर्टिक एजेक्शन क्लिक जो AS में होता है, एओर्टिक रूट डायलेशन की वजह से, एन्यूरिज्म की वजह से। पल्मोनिक एजेक्शन क्लिक सुना देगा पल्मोनरी स्टेनोसिस में, पल्मोनरी आर्टरी डायलेशन में, उसकी जो पिच होती है वो हाई होती है, हाई पिच साउंड। वैसे आ गया अपना नॉन एजेक्शन क्लिक, ये मिड लेट सिस्टोल में होता है इसलिए इसको नॉन एजेक्शन क्लिक बोलते हैं। कॉज क्या हो सकता है इसका, मिट्रल वॉल्व पोलैप्स, MVP, मिट्रल वॉल्व पोलैप्स, इसमें टेंसिंग ऑफ कॉर्ड एंड वॉल्व पोलैप्स हो जाता है, ठीक है। इसकी भी पिच क्या होती है, हाई पिच होती है। अपन देखिए तीसरा ओपनिंग स्नैप। ओपनिंग स्नैप कब आता है, ओपनिंग स्नैप आता है अपना राइट आफ्टर S2 अर्ली डायस्टोल में। इसका मैकेनिज्म, हाई प्रेशर ओपनिंग है AV वॉल्स की तो नॉर्मली साइलेंट होता चाहिए, लेकिन नहीं है यहाँ पे, इसलिए यह है। मिट्रल स्टेनोसिस कॉज हो सकता है जो कि सबसे कॉमन होता है। फिर अपना ट्राइकस्पिड स्टेनोसिस और लेफ्ट एट्रियल मिक्सोमा, रेज्ड लेफ्ट एट्रियल प्रेशर, इसका भी पिच होता है हाई। और जो OS-A2 इंटरवल रूल होता है उसमें क्या आता है, जितना OS-A2 के क्लोज होगा उतना मोर सीवियर MS है। जैसे अपन ने ओपन स्नेयर यहाँ सुना और A2 अपने को यहाँ सुनाई दिया, ये गैप है, ये गैप जितनी कम होगी उतना मिट्रल स्टेनोसिस ज़्यादा है, ये अपने को पता लगता है।
फिर आते हैं अपन ट्यूमर ब्लॉक पे। इसका टाइमिंग होता है अर्ली डायस्टोल, कॉज कर सकता है एलोमिज्म स्ट्राइकिंग मिट्रल वॉल, इसकी वजह सुनाई देता है, इसकी एक लो पिच होती है। फिर आगे अपन पेरिकार्डियल नॉक पे। पेरिकार्डियल नॉक की जो टाइमिंग होती है वो मिड डायस्टोल में होती है ड्यूरिंग रैपिड फिलिंग। कॉज क्या हो सकता है? कॉज होता है अपना वेंट्रिकल हिट्स स्टिफ पेरिकार्डियम, ठीक है। जो अपना वेंट्रिकल होता है वो कॉन्स्टिट्यूटिव पेरिकार्डिस करवा देता है। किसकी वजह से? क्योंकि वेंट्रिकल जो पेरिकार्डियम स्टिफ हो रखी है, कॉन्स्टिट्यूटिव पेरिकार्डिटिस हो रखा है ना, तो जो पेरिकार्डियम वो स्टिफ है और उसके अगेंस्ट वेंट्रिकल हिट कर रहा है, तो एक हाई पिच साउंड जनरेट करता है वो, जो अपने को सुनाई देती है। एक समरी है पूरे जो भी अपने एक्स्ट्रा साउंड सुनी। पहली है एजेक्शन क्लिक, नॉन एजेक्शन क्लिक, ओपनिंग स्नैप, ट्यूमर ब्लॉक, पेरिकार्डियल नॉक और S3 एंड S4। ये सारी एक्स्ट्रा साउंड्स हैं जो अपन ने S1 और S2 के अलावा पढ़ी। नेक्स्ट लेक्चर में अपन पढ़ेंगे मर्मर्स। सो फॉर अ क्विक इंट्रोडक्शन, मैं आपका दोस्त और हम हैं मेड स्कूल सिंप्लीफाइड के पहले लेक्चर में। हमारा आज का टॉपिक है हार्ट साउंड्स। सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं S1 फर्स्ट हार्ट साउंड से। उसका डेफिनेशन सीधे से देखा जाए, क्लोजर ऑफ AV वॉल्व्स मिट्रल प्लस ट्राइकस्पिड ड्यू टू वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्शन अगेंस्ट एट्रियल प्रेशर, दैट इज M1 एंड T1। समझने के लिए S1 जो होता है वो AV वॉल्व्स के क्लोजर से होता है। जब वेंट्रिकल्स कॉन्ट्रैक्ट करते हैं और एट्रियल प्रेशर से हाई प्रेशर जनरेट होता है, इसको बोलते हैं अपन M1 प्लस T1, ठीक है। अब ये बेस्ट हर्ट सबसे अच्छे से कहाँ सुनाई देता है? ये सुनाई देता है अपने को सबसे अच्छे से मिट्रल एरिया, जिसको अपन एपेक्स बोलते हैं, जो कि कहाँ पे लोकेट होता है? लेफ्ट फिफ्थ इंटरकोस्टल स्पेस मिड कैविकुलर लाइन पर, ठीक है। यहाँ पे अपने को सबसे अच्छा सुनाई देगा। अब अपन पढ़ते हैं कि फैक्टर्स क्या अफेक्ट कर सकते हैं इंटेंसिटी ऑफ साउंड 1 S1। सबसे पहले अपन देखते हैं वेंट्रिकुलर कॉन्ट्रैक्शन फोर्स, फिर अपना आता है AV लिफलेट मोबिलिटी, वेंट्रिकुलर ब्लड वॉल्यूम, हार्ट रेट और PR इंटरवल। अब कैसे कैसे करते हैं वो देखते हैं अपन देखें तो वेंट्रिकुलर कॉन्ट्रैक्शन फोर्स का जो सॉफ्ट S1 होता है वो क्यों आता है? क्योंकि वहाँ पे वीक कॉन्ट्रैक्शन हो रहा है। वीक कॉन्ट्रैक्शन किस किस में हो सकता है? लेफ्ट वेंट्रिकुलर फेलियर, राइट वेंट्रिकुलर फेलियर और वेंट्रल सेप्टल डिफेक्ट्स। इसमें क्या मिल सकते हैं आपको? वीक कॉन्ट्रैक्शन। वीक कॉन्ट्रैक्शन होगा तो क्या होगा? सॉफ्ट S1 होगी। वैसे अपन स्ट्रॉन्ग S1 देखें, स्ट्रॉन्ग S1 कैसे होगा? जब स्ट्रॉन्ग कॉन्ट्रैक्शन होगा। स्ट्रॉन्ग कॉन्ट्रैक्शन किस वजह से हो सकता है? पहला अपना एट्रियल का प्रेशर बढ़ गया, वो किस में बढ़ जाता है? अपना मिट्रल स्टेनोसिस में बढ़ जाता है। और या फिर अपना क्या हो सकता है? राइट एट्रिया का प्रेशर बढ़ सकता है। राइट एट्रिया का प्रेशर कब बढ़ता है? TS में बढ़ता है, ठीक है, ट्राइकस के स्टेनोसिस में बढ़ता है। दूसरा अपना फैक्टर देखते हैं अपन AV लीफलेट मोबिलिटी, ठीक है। एट्रियल वॉल के जो लीफलेट होती है उसकी मोबिलिटी भी देखा जाता है। अगर फेल टू स्ट्राइक, अगर स्ट्राइक नहीं कर पाया तो क्या होगा? बढ़ जाएगा, सॉफ्ट हो जाएगी ना S1। किस किस में था? MR TR, मिट्रल रिगर्जिटेशन और ट्राइकस्पिड रिगर्जिटेशन। और ये होता क्यों है? फेल टू स्ट्राइक क्यों हो जाता है? क्योंकि वहाँ पे कैल्शियम डिपॉजिट हो जाता है, कैल्सिफाइड वॉल्स हो जाती हैं वहाँ पे, इसलिए। और इसमें लाउड S1 नहीं होता है, ठीक है। फिर आता है अपन तीसरा वेंट्रिकुलर ब्लड वॉल्यूम। सॉफ्ट S1 क्यों आएगा? क्योंकि उसका जो लेफ्ट वेंट्रिकल में ब्लड है वो बढ़ गया है। अब क्यों बढ़ा? लेफ्ट वेंट्रिकल में ब्लड क्यों बढ़ जाएगा? जब अपना क्या होगा? एओर्टिक रिगर्जिटेशन, एओर्टा से वापस ब्लड कहाँ में आ गया? लेफ्ट वेंट्रिकल में आ गया। या फिर पल्मोनरी रिगर्जिटेशन, पल्मोनरी में उसको भेजना था ब्लड, वहाँ से वापस आ रहा है। तो इन दोनों की वजह से क्या हो रहा है? वॉल्यूम बढ़ रही है, ठीक है। और कहीं में हो सकता है अपने को लेफ्ट वेंट्रिकुलर हाइपोट्रोफी ड्यू टू AS और राइट वेंट्रिकुलर हाइपोट्रोफी ड्यू टू PS। और किस वजह से? पेरिकार्डियल इफ्यूजन। इन सब की वजह से क्या हो सकता है? वेंट्रिकुलर ब्लड वॉल्यूम बढ़ जाता है, जिसकी वजह से सॉफ्ट S1 सुनाई देती है। क्योंकि अगर देखो, अगर अपन स्टेथोस्कोप से अगर हार्ट साउंड सुन रहे हैं, ठीक है, अपन ने यहाँ पे लगाया चेस्ट पे, अपन हार्ट साउंड सुन रहे हैं और सुनते टाइम अपन देख रहे हैं सुनाई नहीं दे रहा है। क्यों नहीं दे रहा है? बहुत सॉफ्ट S1 आ रही है। क्यों आ रही है? क्योंकि साउंड और स्टेथोस्कोप के जो बीच में है वहाँ पे क्या पानी भर चुका है, इफ्यूजन हो चुका है, पानी भर गया। अगर पानी भर गया है तो बहुत सारी साउंड तो खुद सोख लेगा, तो अपने को साउंड कम आएगी, ठीक है। अब लाउड और S1 क्यों होगा? क्योंकि जो लेफ्ट वेंट्रिकुलर ब्लड है वो बहुत कम है, डिहाइड्रेशन, टैकीकार्डिया, पानी कम है, कोई बैरियर नहीं है,
साउंड ज़्यादा अच्छे से सुनाई देगा। ठीक है, फिर आगे अपना हार्ट रेट। हार्ट रेट में ब्रेडिकार्डिया के टाइम पे जो फिलिंग टाइम है वो बढ़ जाता है, उसकी वजह से सॉफ्ट S1 आता है, क्योंकि आराम से भर रहा है तो आराम से आवाज़ कम करेगा। लेकिन टैकीकार्डिया में फिलिंग टाइम कम हो जाता है, बहुत जल्दी भर रहा है, बहुत जल्दी भर रहा है तो आवाज़ भी करेगा जल्दी भरने की, तो लाउड S1 आता है। देखा जाए तो पी आर इंटरवल में प्रोलॉन्ग्ड PR होने की वजह से AV डिले हो जाता है, AV डिले होने की वजह से सॉफ्ट S1 आ जाती है। और वहीं पे लाउड S1 में शॉर्ट PR होता है, PR इंटरवल बहुत शॉर्ट हो जाता है, उसकी वजह से लाउड S1 आ जाती है। ठीक है, अब S1 साउंड में एक अपन इम्पोर्टेंट एग्जाम्पल अगर याद करना चाहें तो वो ये है, सारे के सारे वॉल्वुलर डिसीजेज में सॉफ्ट S1 होती है, सिर्फ MS और TS मिट्रल स्टेनोसिस और ट्राइकस्पिड स्टेनोसिस में लाउड S1 होती है। ठीक है, कहीं पे भी देखोगे सारे वॉल्वुलर डिसीजेस उन सब में सॉफ्ट S1 ही मिलेगी, और बस एक्सेप्ट किसमें MS और TS में लाउड S1 मिलेगी। ठीक है,